May I come in? Come in? Hi, hello, namaskar and assalamu alaikum to all my friends and viewers of HD Goat Farm. ये हमारी KGF सीरीज़ सीज़न 2022 की सेकंड वीडियो है और आप सबको डेफिनेटली पता चल ही गया होगा हमारी फर्स्ट वीडियो देख के कि हमारे KGF का फुल फॉर्म है कोटा गोट फैंस, जो आप सब हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे कई व्यूअर्स का सवाल था कि भाई पूरा साल आपकी कोई वीडियो नहीं आई, तो आप सब से माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन YouTube के ऊपर काफ़ी रिस्ट्रिक्शंस होने की वजह से मैंने पूरा साल Instagram के ऊपर फोकस किया। और आप सब YouTube फैमिली मेम्बर्स से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप सब भी हमारे Instagram पेज के ऊपर हमारी फैमिली बने। हमारी इंस्टाग्राम आईडी है HD गोट फार्म। एक बात तो आप सबसे ज़रूर कहूँगा कि अगर आप बकरों के शौकीन हैं तो आपको हमारे इंस्टाग्राम रील्स भी बेहद पसंद आएंगे इंशाल्लाह। और इंशाल्लाह यूट्यूब के ऊपर साल में एवरी ईयर हमारी एक सीरीज़ आएंगी और इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा उसका और उसके हबीब का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका रहा तो आप सबके सामने ये साल भी इंशाल्लाह ऐसी सीरीज़ आएंगी जिनको देख के आप सिर्फ एक लफ्ज़ बोलेंगे सुभान अल्लाह। और जो बच्चा आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, बच्चे का नाम है बाबाजान और माशाल्लाह से बच्चा 6 दांत के ऊपर है। बेहतरीन कलर कॉम्बिनेशन और माशाल्लाह से आप देख सकते हैं कि जब बच्चा फ्लाइंग जंप मारता है तो 4 पैर अल्हम्दुलिल्लाह हवा में रहते हैं। माशाल्लाह से खूबसूरती, कलर कॉम्बिनेशन, सिक्के, झालर, बॉडी लेंथ, अग्रेसिवनेस, माशाल्लाह माशाल्लाह कंप्लीट पैकेज है। माशाल्लाह बच्चा 6 दांत, 39-40 इंच हाइट, अप्रॉक्सीमेटली 85-90 kg। अल्हम्दुलिल्लाह आप बच्चे की चेस्ट की ब्रॉडनेस देख सकते हैं। यही ब्रॉडनेस बच्चे का एक्चुअल वेट बताती है। बेशक परवरदिगार की कुदरत है और उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका है जो इस कदर खूबसूरती अता करता है। बाबाजान के ओनर का नाम शमसू भाई है। जिस किसी भाई को ये बकरे में इंटरेस्ट हो कुर्बानी के लिए या ब्रीडिंग के लिए ख़रीदने के लिए, वो डायरेक्टली इनके ओनर को कांटेक्ट कर सकते हैं। उनका नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एट लास्ट ये बोलना चाहूँगा कि आपका हर एक कमेंट का मैं कोशिश करता हूँ रिप्लाई दूँ और आपके हर कमेंट के लिए दिल से थैंक यू वेरी मच। एंड yes, of course, thank you very much for watching this video and take care. Allah Hafiz.